अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल विद सईदा। आज मैं आपको लेके चल रही हूँ ऐसी जगह जहाँ पर जाकर आप बहुत इंजॉय करने वाले हैं। मगर उससे पहले मैं सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आप लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं उनको। और सबसे ज़्यादा शुक्रिया तो इस बात का कि आप इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं। इससे हमें हौसला अफजाई मिलती है और हम और भी अच्छा काम आपके लिए लेकर आएंगे। चलिए, तो जर्नी हमारी स्टार्ट हो चुकी है और हम अपनी मंजिल के करीब पहुंच चुके हैं। जी हाँ, आज मैं आपको लेके चल रही हूँ यूके में। ये एक फॉर्म बनाया गया है जहाँ पर आप खुद जाकर वेजिटेबल और फ्रूट्स को तोड़ सकते हैं। अक्सर लोग मुझे कमेंट करते हैं आपकी रेसिपी के फ्रूट्स और वेजिटेबल बहुत फ्रेश और बहुत कलरफुल होते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ मैं ये इनको कहाँ से जाके तोड़ के लाती हूँ। ये बिल्कुल फ्रेश मैं तोड़ के लाती हूँ चीज़ों को। और ये यहाँ पर ये इसकी इंट्रेस्ट है और हम यहाँ से अंदर जाएंगे। एक तरफ आपको स्ट्रॉबेरीज नज़र आएंगी और दूसरी तरफ आपको टमाटर है, चेरी टमाटर, जो छोटे बेबी टमाटर्स होते हैं वो आपको नज़र आएंगे। हमने बास्केट्स भी ले ली है और एक ट्रॉली भी ले ली है। बच्चे बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं इन फार्म में आकर, क्योंकि उनको खुली जगह मिलती है। वो भागते दौड़ते चेरीज लेते हैं, स्ट्रॉबेरीज लेते हैं और यहाँ पे बहुत वैरायटी है फ्रूट्स की भी और वेजिटेबल की भी। अब हम स्ट्रॉबेरी के सेक्शन में आ चुके हैं और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी खूबसूरत और कलरफुल स्ट्रॉबेरीज हैं। इनको देखते ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये कितनी मज़ेदार होंगी और ये बहुत स्वीट होती हैं। और ये मार्केट की स्ट्रॉबेरी से ज़्यादा स्वीट होती हैं। कुछ अंदर जो हैं वो पकी हुई हैं, कुछ बाहर की साइड पे कच्ची हैं। हमें ढूंढनी पड़ेंगी और यही इसकी खूबसूरती है। और इस फार्म की यही खूबसूरती है कि आप खुद ही फाइंड कीजिए, खुद ही ढूंढिए और तोड़ के अपनी बास्केट में डालते जाइए। बच्चों ने भी अपनी अपनी बास्केट ले ली है। और कुछ मेरे हस्बैंड भी मेरी हेल्प कर रहे हैं। ये मेरी बेटी ने कितनी बड़ी स्ट्रॉबेरी ली है और वो मुझे दिखा रही है। बच्चे तो वैसे भी ऐसी एक्टिविटीज़ को बहुत पसंद करते हैं। आपके आसपास कहीं भी फार्म हो तो आप बच्चों को ज़रूर लेके जाएं। इन मज़े मज़े की रेड रेड स्ट्रॉबेरीज को देख के तो दिल करता है कि सारा फार्म ही स्ट्रॉबेरीज का उठा के घर ले जाए। लेकिन यहाँ पर जो कच्ची स्ट्रॉबेरीज हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि इनको हम ना तोड़ें। फ्रूट्स को यहाँ खाने की परमिशन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर खा के फिर बहुत गंद पड़ जाता है और लोग जो है उसको वेस्ट भी बहुत ज़्यादा करते हैं। इसलिए हम बहुत एहतियात से इनको चूज़ करके तोड़ रहे हैं कि वो साफ़ हो, वो कच्ची ना हो और हमसे नीचे ना गिरें। स्ट्रॉबेरी की बास्केट्स हमारी फुल हो चुकी हैं और अब हम चलते हैं दूसरे सेक्शन में। स्ट्रॉबेरीज का जो बाग है कि ये कितना बड़ा है। अब हम दूसरे सेक्शन में जा रहे हैं जहाँ पर हमें रेस्पबेरी मिलेंगी और बहुत ही टेस्टी और वो जूसी होंगी। मुझे बहुत पसंद है, वो
बहुत फ्रेश होती हैं, आप उनको तोड़ें वो आपके हाथ में बिल्कुल खुल जाती हैं। वो उस तरफ दूर तक आपको जो खेत नज़र आ रहे हैं वहाँ पर भी कुछ ना कुछ जो है ये काश्तकारी करते हैं। अभी हम इसी एरिया में हैं। अब हम जा रहे हैं रास्पबेरी की तरफ। यहाँ पर देखिए कितनी अच्छी इन्होंने हर तरफ डायरेक्शन भी बताई हुई है। अब हम पहुँच चुके हैं रास्पबेरी में और मैं आपको ये रेड रेड मज़ेदार किस्म की जूसी रास्पबेरीज दिखाती हूँ। तोड़ते हैं इनको भी। हम ज़्यादा नहीं तोड़ेंगे, हम इतनी ही तोड़ेंगे जितनी हम आज के दिन इसको खा सके, क्योंकि नेक्स्ट डे ये थोड़ी ख़राब हो जाती हैं, नरम हो जाती हैं। तो इसलिए हम कोशिश करेंगे कि हम इनको इतना ही लें जितना हम आज खा सकें। कितनी खूबसूरत सी रास्पबेरी मुझे मिली है यहाँ पर। ये बिल्कुल हार्ट शेप की है। कितना खूबसूरत ये हार्ट बना हुआ है और कितना कलरफुल है, किसी लॉकेट से कम नहीं लग रहा। अल्लाह पाक की क्रिएशन की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। कितनी खूबसूरत ग़िज़ाइयत से भरपूर चीज़ें अल्लाह ने हमारे लिए उतारी हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कैसी लग रही है टूटकर। इसके दाने बिल्कुल मोतियों की तरह लग रहे हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत और टेस्टी ये रास्पबेरीज हैं। ये देखिए ये दो आपस में जुड़कर हार्ट की शेप में बन गई हैं। नेक्स्ट सेक्शन में हम आ चुके हैं और ये सेक्शन है
प्याज का। प्याज इन्होंने ज़मीन से ऊपर निकाल के रखा हुआ है, चाहे तो आप ज़मीन के अंदर से भी खुद भी निकाल सकते हैं। कुछ यहाँ पर ऐसे साफ सुथरा पड़ा हुआ है तो हम उसमें से चुन के कुछ प्याज ले लेते हैं, और जो ज़मीन के अंदर है वो हम निकाल भी सकते हैं। ये मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। ये बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है बच्चों के लिए, उनकी लर्निंग के लिए, कि नेचुरल चीज़ें कैसे उगती हैं, कैसे आप जाके उनको तोड़ सकते हैं, मार्केट में कैसे जाती हैं। हमें तो मार्केट में शेल्फ्स में पड़ी हुई चीज़ें नज़र आती हैं और बच्चे सोचते हैं कि इसी तरह चीज़ें मिलती हैं, लेकिन अगर आप उनको विज़िट करवाएं, उनको फार्म्स का, विलेज का, तो उनको पता चलेगा कि चीज़ें कैसे उगती हैं, कैसे बनती हैं, कैसे बीज डाले जाते हैं। बच्चों की लर्निंग के लिए बहुत ज़रूरी है। पर ज़मीन के कुछ हिस्से इन्होंने बिल्कुल खाली रखे हुए हैं। मेरे ख़्याल में यहाँ पर और चीज़ें जो है वो उगाएंगे, क्योंकि जब भी हम आते हैं हर दफ़ा न्यू चीज़ें बीच में शामिल की हुई होती हैं। इन्होंने मौसम के लिहाज से भी फ्रूट और वेजिटेबल्स का इजाफा करते हैं। आ चुके हैं वेजिटेबल के सेक्शन में। यहाँ पर मुझे तोरियां नज़र आ रही हैं। इस सेक्शन में आने में हम थोड़े लेट हो गए हैं, इसलिए ज़रा बड़ी जो तोरियां हैं वो लोग ले जा चुके हैं। फिर भी हम ढूंढते हैं, क्या पता हमें बहुत अच्छी अच्छी तोरियां मिल जाएं। बच्चे तो बहुत एक्साइटेड है इनको ढूंढने में, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती हैं और तोड़ने में बहुत आसान होती हैं। वो काफ़ी ज़्यादा हंटिंग में लगे हुए हैं कि हमें किसी तरह तोरियां मिल जाए। तो देखते हैं कि उनको मिलती है। वहाँ पर मुझे 2 तोरियाँ नज़र आई हैं जो काफ़ी बड़ी-बड़ी हैं और बड़े ही टेस्टी सी लग रही हैं ये। इनके कलर भी बहुत अच्छे हैं। चलिए इनको तोड़ लेते हैं और शॉपर में डालते जाते हैं। वेजिटेबल्स के लिए ये शॉपर देते हैं और फ्रूट्स के लिए ये बास्केट देते हैं। और ये मेरे बेटे ने ढूंढी है और मुझे लेकर आया है कि मम्मा मैंने ये ढूंढ ली, और अब वो तोड़ रहा है। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है वो तोड़ने में कि उसको बिल्कुल पता नहीं चल रहा कि वो तोड़ते हुए गिर भी रहा है। बिल्कुल गांव के माहौल में इन्होंने यहाँ पर जो खेत लगाए हुए हैं, ऐसे लगता है कि जैसे आप विलेज में आ गए हैं, और आसपास का माहौल भी बिल्कुल वैसा ही है। यहाँ पे इन्होंने धुआं किया हुआ है ताकि जो मच्छर और कीड़े हैं वो भाग जाएं। को बुल और काऊ भी नज़र आएंगी और दूर दूर तक आपको खेत ही खेत नज़र आएंगे। अब हम आ चुके हैं मुख्तलिफ किस्म की वेजिटेबल के सेक्शन में। यहाँ पर आपको हर तरह की वेजिटेबल्स मिलती हैं। चला, मेरी बेटी ने कितनी अच्छी तोरी ढूंढी है, और ये शायद एक ही बची होगी क्योंकि हमें और इससे बड़ी नहीं मिली।
फलियों के सेक्शन में ये छोटे छोटे से पौधे हैं, लेकिन इन पे इतनी ढेर फलियां लगती हैं कि आप हैरान रह जाएंगे। और इतनी मज़ेदार ये सॉफ्ट फलियां होती हैं, पकने में उतनी ही लजीज होती हैं। इंशाल्लाह मैं इसकी रेसिपी आपको ज़रूर बना के दिखाऊंगी, बहुत ही टेस्टी फलियों की। तो हमने बड़ी बड़ी पकी हुई फलियां उतारनी है, और इनको उतारते हुए एक चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि ये जड़ से नहीं उखाड़नी होती, क्योंकि अगर जड़ से उखाड़ दो तो फिर पूरा पौधा ही बेकार हो जाता है। जैसे कि ये जड़ से उखड़ा हुआ है, तो मैं इसकी फलियां उतार लेती हूँ, क्योंकि फलियां बहुत अच्छी पकी हुई हैं। अब मैं आ चुकी हूँ अपने मोस्ट फेवरेट सेक्शन में, यानी कि पालक के सेक्शन में। यहाँ पर मुझे ज़रा बेबी पालक चाहिए, क्योंकि जो छोटी छोटी होती जो पालक है उसके जो पत्ते हैं वो न्यू न्यू ग्रो किए हैं, तो हमने वही तोड़ने हैं। पालक को हमेशा ट्विस्ट करके उतारें, खींचेंगे तो जड़ से निकल जाती है और पूरे पालक का पौधा बेकार हो जाएगा। अब हम आ चुके हैं बीटरूट के सेक्शन में। यहाँ पर आपको रेड रेड मज़ेदार किस्म के बीटरूट मिलेंगे। सलाद के तौर पे खाया जाता है और इसके बहुत से बेनिफिट हैं। आखिर में हम आए हैं छलियों के सेक्शन में, और छलियां तो इस मौसम में वैसे ही बहुत मज़े की लगती हैं, चाहे उबाल के खाएं चाहे तो फ्राई। छली के दाने उतार कर भून कर खाएं। स्वीट सी ये छलियां हैं, और जो छली ज़्यादा टाइट होती है वही छली बनी हुई और पकी हुई होती है, तो हम उन्हीं को उतार रहे हैं। ये देखिए कितनी अच्छी ये टाइट और मज़ेदार ये छली होगी, क्योंकि ये बिल्कुल पकी हुई और स्किन को टाइट कर दिया। इसका मतलब है कि वो पक चुकी है अंदर। यहाँ पर बहुत बड़े बड़े खेत छलियों के हैं, और सबसे ज़्यादा मज़ा आता है छलियाँ उतारने में। वहाँ पर हमें बहुत अच्छी एक लेडी मिली, उनके पास बेशुमार छलियाँ थीं जो पकी हुई और मज़ेदार थीं। उन्होंने हमारे साथ शेयर की, हमें बहुत अच्छा लगा।
शॉपिंग हमारी हो चुकी है कंप्लीट। थक चुके हैं हम बुरी तरीके से। और भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, पर हम वहाँ नहीं जा सकते। इसलिए हमने डिसाइड किया है कि हम आज के लिए ये व्लॉग यहीं तक रहने देते हैं। और अगर आपको ये मेरा व्लॉग पसंद आया तो फिर हम इसको और कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको मेरा ये लंदन का विलेज स्टाइल फार्म विजिट पसंद आया है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। बेल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि इसी से आपको मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।